कान्हा और बछड़ों की रंगीली होली। ब्रज में होली का उत्सव अपने शिखर पर था। हर ओर गुलाल उड़ रहा था और ग्वाल बाल रंगों से सराबोर होकर हंसी ठिठोली कर रहे थे। कान्हा अपने नीलवर्ण स्वरूप में सिर पर मोर पंख लगाए अपनी प्रिय गायों और उनके नन्हे बछड़ों के साथ खेल रहे थे। गायों के छोटे छोटे बछड़े कान्हा के इर्द गिर्द उछल कूद कर रहे थे। कोई उनकी धोती पकड़ रहा था तो कोई उनकी बांसुरी को छूने की कोशिश कर रहा था। कान्हा ने अपनी मटकी में रंग घोला और अपनी छोटी सी पिचकारी से एक बछड़े पर रंग डाल दिया। बछड़ा खुशी से उछला और भागने लगा। बाकी बछड़े भी मस्ती में झूम उठे। अरे देखो तो, ये बछड़े भी होली खेल रहे हैं। बलराम हंसते हुए बोले। कान्हा ने मुस्कुराकर एक और मुट्ठी गुलाल निकाला और धीरे से एक श्वेत बछड़े के माथे पर लगा दिया। बछड़ा अपनी माँ के पास दौड़ पड़ा और गाय ने स्नेह से उसे चाट लिया। कान्हा की इस बाल लीला को देखकर ग्वाल बाल तालियां बजाने लगे। तभी कान्हा की नजर पास की पहाड़ी पर पड़ी, जहाँ कुछ और बछड़े खेल रहे थे। वे दौड़ते हुए वहां पहुंचे और अपनी पिचकारी से रंगों की बौछार कर दी। बछड़े उछलने कूदने लगे। कुछ तो यमुना किनारे तक भाग गए। कान्हा भी उनके पीछे दौड़े और नदी किनारे आकर ठिठक गए। यमुना के जल में उनकी छवि झलक रही थी, नीले रंग में रंगे, सिर पर मोर पंख, होली के रंगों से सराबोर। उन्होंने जल में हाथ डालकर पानी उछाल दिया, जिससे पानी में भी रंग घुल गया। बछड़े पानी के पास आकर छप छप करने लगे, जैसे वे भी कान्हा के साथ होली खेल रहे हों। ब्रज की भूमि पर यह अनोखी होली देखकर सभी ग्वालबाल और गोपियां आनंद से भर उठे। उन्होंने कान्हा और बछड़ों पर रंग उड़ाते हुए प्रेम से जयकारा लगाया। राधे कृष्ण की जय। ब्रजमंडल रंगों और भक्ति से सराबोर हो गया और कान्हा की यह लीला सबके हृदय में सदा के लिए बस गई।